देखो ये लड़की चुपके चुपके अपने भाई से छुपाकर कंबल के अंदर कुरकुरे खा रही थी, लेकिन भाई को पता ना चले, इसलिए पैकेट फाड़ते वो जोर जोर से नकली खांसी करने लगे। लेकिन उसका भाई इतना भोला भाला, उसे लगा कि दीदी की तबीयत सच में बहुत खराब हो गई। वो घबरा गया, बिस्तर से उठा, सीधा किचन में गया, एक गिलास पानी, ऊपर से खांसी की गोली लेकर धीरे धीरे दीदी के पास आया और मन ही मन सोच रहा दीदी अभी बोलेगी वाह वाह कितना प्यारा भाई है। लेकिन जैसे ही उसने धीरे धीरे कंबल उठाया, जो उसने देखा वो देखकर आप भी हैरान रह। लेकिन उसे देखने से अगर ये डॉगी क्यूट है तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर, और इस बेचारी बिल्ली को देखो, वो ठंड में भूखी है और कोई उसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते। अगर आप अच्छे इंसान हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। यकीन मानो लाखों फरिश्ते आपके परिवार के लिए दुआ करें। तो दीदी अंदर आराम से कुरकुरे खा रही थी।